मेरा कुत्ता जादूगर है। ये पानी पीता नहीं है पर पूरा दिन सुसु कर सकता है। ये भुलक्कड़ भी बहुत ज्यादा है, चीजें ही बहुत जल्दी भूल जाता है। जैसे अभी खाना खाएगा और भूल जाएगा किसने खाना खाया है। इसको दोबारा खाना खाना होता है। इसको भूख लगने से पहले ही भूख लग जाती है। ये इतना मासूम है कि जब घर पे नुकसान करता है ना तो ऐसा मुंह बना लेता है कि जैसे कितना गिल्टी है, कितना सॉरी है। बट नुकसान करके भी बेचारा 5 मिनट के अंदर भूल जाता है। इसको याद ही नहीं रहता किसने क्या करा है, फिर वैसी हो जाता है। मैं तो इसको ट्रेनिंग दे नहीं पाया, बट इसने मेरे को ट्रेनिंग दे दी है। बहुत अच्छा ट्रेनर भी है। इसके दिमाग में क्या चल रहा होता है मेरी आंखों में आंखें डाल के देखता है और मुझे पता चल जाता है कि इसको क्या खाना है, कहाँ जाना है, क्या करना है। इसने मुझे इतने अच्छे से ट्रेनिंग दे रखी है। इसको ना